दोस्तों क्या आपको पता है कि आप 775 डीसी मोटर यूज करके एक ड्रिल मशीन इजीली बना सकते हैं? आइए बताते हैं कैसे। सबसे पहले आपको ड्रिल जग ऑर्डर कर लेना है। ये आपको इजीली 100 रुपये का लोकल मार्केट में मिल जाएगा। एंड इसके अंदर काफी अधिक जो है होल्डर दिया हुआ है बिट को लगाने के लिए। सबसे पहले इसको हमको ओपन करना है। इसके अंदर इस प्रकार से होल्डर लगा के टाइट कर देना है। तो सबसे पहले इसको हम लोग को मोटर के शाफ्ट के साथ कनेक्ट करना है। इसके साथ एलंकी दिया हुआ है तो आप इजीली जो है इसको टाइट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे अच्छी तरह से हमको टाइट करना है। एंड उसके बाद जो बिट लगाना है उस हिसाब का हमको होल्डर ले लेना है। एंड यहाँ पे इस प्रकार से लगा के ऊपर से अच्छी तरह से जो है इसको टाइट कर देना है। लीजिए हम लोग का ड्रिल मशीन बन के रेडी हो गया है। जैसे इसको हम लोग पावर सप्लाई देते हैं 12 से 24 वोल्ट आप इसको इजीली दे सकते हैं। यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। यहाँ पे काफी मोटा हैवी सीट मैंने लिया है पीवीसी पाइप का, उसको जो है इजीली होल्ड कर दे रहा है। आप इससे वुड में भी इजीली होल्ड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।